हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि मुर्गा सुबह 5 बजे क्यों बोलता है। सबसे पहले मैं बता 5 बजे इसलिए बोलता है क्योंकि उसके अंदर एक बायोलॉजी होता है जो सुबह होने का सही अंदाज़ा लगा देता है। और मुर्गे में एक ये भी खासियत होती है कि वो सुबह के प्रकाश का अच्छी तरह से विवरण कर लेता है, जिससे उसे थोड़ा सा ही प्रकाश मिलता ही वो समझ जाता है कि सुबह होने वाली है। इसलिए मुर्गा सुबह 5 बजे चिल्लाता है। ये क्वेश्चन इंटरव्यू में बहुत बार पूछा गया है। तो अब से आपसे कोई भी पूछे तो आप बता दीजिएगा मुर्गा इसलिए बोलता है 5 बजे। ये एक महत्वपूर्ण बात है क्योंकि जो गांव में रहते हैं वो लोग तो जानते होंगे कि मुर्गा साहब सुबह 5 बजे क्यों बोलता है। अब मैं आपको एक खास चीज़ बताने जा रहा हूँ। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि औरतें बिंदिया क्यों लगाती है। ये बहुत बार इंटरव्यू में सवाल आ रखा है कि औरतें बिंदिया क्यों लगाती है। मैं बता दूँ, ये हिंदू धर्म का ही एक सवाल है कि औरतें बिंदी क्यों लगाती है। इसमें यह बताया गया है कि औरतें बिंदी इसलिए लगाती है, पहले के ज़माने में वो श्रृंगार करते थे तो उनका श्रृंगार जब तक संपूर्ण नहीं माना जाता था तब तक वो उसमें बिंदी ना लगाएं। और आजकल की औरतें, वो पहले की भी औरतें यही सोचती थी कि जब तक उनकी शादी के बाद भी वो बिंदी लगाती थी ताकि उनका सवाक समाज सलामत रहे। ये भी एक बहुत बड़ी गुत्थी सी मानी गई है कि औरतें बिंदी क्यों लगाती है। आज मैंने आपको इसका जवाब बता दिया है। आपसे कोई भी पूछे तो बता देना इसका जवाब। क्या आपने कभी ये सोचा है कि ट्रेन के पीछे एक्स क्यों लिखा होता है? ये भी बहुत बड़ा सवाल है। ये भी इंटरव्यू में बार बार पूछा जाता है। आज मैं आपको जवाब बताऊंगा। ट्रेन के पीछे एक्स इसलिए लिखा होता है ताकि आपको ये पता चल जाए कि ट्रेन अब संपूर्ण तरीके से जा रखी है। ये जब से ट्रेन चलती आ रही है तब से सही यही माना गया है कि ट्रेन अब जा चुकी है पूरी तरह से, अब उसके पीछे जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए ट्रेन के पीछे एक्स लिखा जाता है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं इसका कौन सा पार्ट आपको सबसे अच्छा लगा। प्लीज़ सब्सक्राइब।